हेलो दोस्तों, माय डियर फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दोस्तों, मैं इरफान मलिक। ये अपाचे 4V BS6 एलई है। RM भी बोल देते हैं, एलई भी बोल देते हैं इसको। और इसके अंदर एक प्रॉब्लम आई है, मैं आपको दिखाऊंगा। पहले इसका किलोमीटर देख लीजिएगा। तो किलोमीटर जो इसका चला है 5403 किलोमीटर गाड़ी चली गई है। अब मैं गाड़ी को स्टार्ट करके दिखाता हूँ आपको। काम तो मैं वारंटी में करने वाला हूँ। तो आप इसकी आवाज़ सुनिएगा, किस तरह की आवाज़ इसके अंदर आ रही है इस समय। ध्यान से आवाज़ सुनिएगा और समझिएगा आवाज़ को अपने दिमाग के अंदर कि किस चीज़ की आवाज़ है। मेरा जो मानना है, तो मेरा मानना ये है कि इसकी सिलेंडर की जा चुकी है, यानी ये पिस्टन की आवाज़ है। पिस्टन इसका सीज हो चुका है, क्योंकि कस्टमर का कहना है कि मैं पहाड़ से लेके आया हूँ, इंजन ऑयल इसके अंदर कम निकला है और गाड़ी गर्म बहुत हो रही थी और बिल्कुल पानी की तरह इंजन ऑयल निकला है। कस्टमर कह रहा था, मैंने बाहर इसकी सर्विस करा ली थी। मैं इसका फ्यूल टैंक उतारता हूँ इस समय, और उसके बाद मैं आपको इसकी सिलेंडर किट उतार के दिखाता हूँ। तो आप देख लीजिएगा, मेरा अंदाज़ा बिल्कुल ठीक निकला है। इसका जो है पिस्टन बिल्कुल सीज हो चुका है और दोनों साइड से सीज है, और इतना ख़तरनाक वाला सीज है कि मानो किसी ने इंजन ऑयल इसके अंदर डाला ही ना हो। या तो हो सकता है ये सूखी चलने के बाद में इंजन ऑयल इसके अंदर डाला हो, या हो सकता है कि बिल्कुल घटिया इंजन ऑयल इसके अंदर डाला गया हो। इंजन ऑयल निकला है लेकिन बहुत कम निकला है। सिलेंडर किट में भी काफ़ी बड़ा निशान इसके आ चुका है दोनों साइड में। मैं आपको सही से दिखाता हूँ कैमरा जूम करके, तो देखिएगा कितना ज़्यादा निशान है सिलेंडर किट के अंदर दोनों साइड में। बहुत ज़बरदस्त वाला निशान इसके अंदर आ चुका है दोस्तों। तो ये होता कैसे है, मतलब कुछ लोग होते हैं, कुछ मैकेनिक होते हैं जो घटिया किस्म का इंजन ऑयल पैसा कमाने के लिए डाल देते हैं। क्रैंक में इसकी कोई चांद नहीं है, क्रैंक इसकी चल जाएगी, लेकिन इसमें सिलेंडर किट डालनी पड़ेगी। हेड भी इसका मैंने चेक कर लिया है, वैसे के वैसे ही हेड इसका चल जाएगा। हेड में भी कुछ कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बाकी इसमें सिलेंडर किट जेन्युइन मुझे डालनी पड़ेगी। पैकिंग भी इसका यही चल जाएगा। अगर सिलेंडर किट के साथ आता है तो मैं उसको चेंज करूँगा, वरना नहीं चेंज करूँगा। तो ये इसकी सिलेंडर किट है दोस्तों, जो मैंने नई मंगाई है। इसकी 4V की है, अपाचे 4V। और इधर से ये होल खुला हुआ है, जबकि ये नहीं होना चाहिए। सेकेंडरी बोल देते हैं इसको, एरो 2 बोल देते हैं। हमें ये वाली पत्ती खोल करके इस पर लगानी पड़ेगी, तब इसका ये होल बंद हो जाएगा। जो स्टार्टिंग की 4V आई थी BS6 में, उसमें ये सेकेंडरी एरो 2 ESI आया था, वरना उसके बाद नहीं आया है। तो इसका मैं आपको प्राइस दिखा देता हूँ कि प्राइस इसका कितना है। हालांकि इसका पार्ट नंबर उस किट से पार्ट नंबर चेंज है, लेकिन ये डल जाएगी। तो इसका प्राइस देख सकते हो आप, 2912 रुपये है, 2912। तो ये पिस्टन मैंने इसका लगा चुका हूँ। इसका मैं इस समय नया पिस्टन है। और रिंग जो कंपनी बताती है, कोई सा भी रिंग हो, यानी कि उसमें बराबर का गैप होना चाहिए। जहाँ मेरा अंगूठा था वहाँ मैंने इसका ऑयल वाला रिंग रखा है, और दूसरी साइड में, अपोजिट साइड में दूसरा रिंग रखा है। तो कंपनी का कहना होता है, अगर आपका एक रिंग ऊपर की साइड में है तो दूसरा रिंग नीचे होना चाहिए। यानी ऊपर लगाया है, ऊपर सेट किया है, तो दूसरा रिंग नीचे होना चाहिए। बराबर की प्ले, यानी बराबर का गैप उसके अंदर होना चाहिए। रिंग आप कहीं भी सेट कर सकते हो। तो इस तरीके से मैंने रिंग को सेट किया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने इसकी सिलेंडर किट को फिटिंग कर दिया है, गाइड वगैरह सब लगा लिए हैं। पिस्टन को मैं टॉप पे ले आया हूँ। ये हमारा मैग्नेट का निशान है जो पिस्टन हमारा टॉप पे बता रहा है, और ये हमारा टाइमिंग वाली गरारी का निशान है। यहाँ पे मैं इसका टाइमिंग मिला चुका हूँ। टैपिट इस समय थोड़ा सा आप इस हिसाब से करें कि हल्के लूज रहे। 0.6 mm की इसके अंदर, दोनों के अंदर, चारों के अंदर प्ले होनी चाहिए, यानी दोनों आगे पीछे और चारों पूरे सारे टैपिट। तो सब में इतनी प्ले इसके अंदर होनी चाहिए। और दोस्तों, हमारे चैनल पर ज्वाइन बटन की सुविधा आ चुकी है। जिस किसी का जो सवाल हो उसका जवाब मिलेगा अगर आप हमारे चैनल को ज्वाइन करते हैं।